का दो दिन पहले हमें एक मैसेज मिला था कि ये कोई एक वीडियो है जो सोशल मीडिया पे है कि जिसमें अलीज वीडियो में ऐसे दिखाया गया है कि शाहपर पी एस सी एच सी में कुछ लोग जो है वो अपनू कर रहे हैं तो जैसे ही हमारे ये ध्यान पे वीडियो आया हमने सी डी जो हमारे हैं आरोग्य वहीवटी वाला तो हमने मैं सूचना अपी है कि आप यहाँ ऊंडापूर्वक तपास करजो अने कई प्रकार आ वीडियो आ प्रकार की प्रवृत्ति थी है તપાસ એક કરે કે આનું વિડીયો છે કોણ કોણ એમાં છે સામેલ છે અને આ બાબત જો છે અમે અત્યારે બધાને મંતવ્ય લેવા માટે અને ક્રોસ ચેકિંગ માટે બોલાવી લીધા છે અને આ બાબત સરકારની જે નિયમ અને ધારાઓ છે એના મુજબ અમે કર્મચારીઓ કર્મચારીને જિમ્મેદાર ગણીને એક્શન લેવામાં આવશે ઇસમે પહેલી તો ચીજ કે જે પરમાનન્ટ એમ્પ્લોઇઝ છે તો કે લીધે એક અલગ ધ્યેય ધારણ હોતા હોય એસમે આઉટસોર્સિંગ ઓર કોન્ટ્રાકચ્યુઅલ હોત અલગ હોતા હોય बट अभी ये हमारे लिए इम्पॉर्टेंट यह है कि इस प्रकार की जो आ, इस प्रकार का जो उन्होंने वर्तन किया है उसमें कौन कौन जिम्मेदारी और ऐसा क्यों हुआ है उसके कारण भी मांसा हम करेंगे और उसके बाद उनके ऊपर हम कार्रवाई करेंगे जनरली दवा जो हमें होती है वो जी सप्लाई करती है उसके बियॉन्ड भी अगर कोई दवा खुटती होती है जो प्राइमरी आरोग्य केंद्र में या सी में तो उसके लिए आर में से भी फंड दिया जाता है कि ताकि वो ख़रीद के पेशेंट्स को अवेलेबल कराया जाए इस प्रकार की कोई प्राथमिक माइति हमारे पास नहीं थी बट हमें इस एंगल से भी देखेंगे कि नॉट ओनली इन शापर वेरावर बट ऑल ओवर द डिस्ट्रिक्ट कहाँ कहाँ पे ऐसी स्थिति है एक दो दिन पहले हमें एक मैसेज मिला था कि ये कोई एक वीडियो है जो सोशल मीडिया पे है कि जिसमें अलीज वीडियो में ऐसे दिखाया गया है कि शापर सी एच में कुछ लोग जो है वो अपनों कर रहे हैं तो जैसे ही हमारे ये ध्यान पे वीडियो आया हमने जो हमारे हैं આરોગ્યના વહીવટીવાળાએ તો એમને મેં સૂચના આપી છે કે આપે એમાં ઊંડાણપૂર્વક તપાસ કરજો અને એમાં કઈ પ્રકારે આ વિડીયો આ પ્રકારની પ્રવૃત્તિ થઈ છે કે એનું તપાસ એ કરે કે આનું વિડીયો છે કોણ કોણ એમાં છે સામેલ છે અને આ બાબત જો છે અમે અત્યારે બધાને મંતવ્ય લેવા માટે અને ક્રોસ ચેકિંગ માટે બોલાવી લીધા છે અને આ બાબત સરકારની જે નિયમ અને ધારાઓ છે એના મુજબ અમે કર્મચારીઓ કર્મચારીને જિમ્મેદાર ગણીને એક્શન લેવામાં આવશે इसमें पहले तो चीज़ की जो परमानेंट एम्प्लॉयज़ हैं तो उनके लिए एक अलग धेय धारण होता है उसमें आउटसोर्सिंग और कॉन्ट्रेक्चुअल होते हैं उनके लिए अलग होता है बट अभी हमारे लिए इम्पोर्टेंट ये है कि इस प्रकार की जो इस प्रकार का जो उन्होंने वर्तन किया है उसमें कौन कौन जिम्मेदारी है और ऐसा क्यों हुआ तो कारण भी हम करेंगे और उसके बाद उनके ऊपर हम कार्रवाई करेंगे जनरली दवा जो हमें होती है वो जी एम सप्लाई करती है उसके बियॉन्ड भी अगर कोई दवा खुटती होती है जो प्राइमरी आरोग्य केंद्र में या सी में तो उसके लिए आर में से भी फंड दिया जाता है कि ताकि वो खरीद के पेशेंट्स को अवेलेबल कराया जाए इस प्रकार की कोई प्राथमिक माइति हमारे पास नहीं थी बट हमें इस एंगल से भी देखेंगे कि नॉट ओनली इन छापर वेरावर बट ऑल ओवर द डिस्ट्रिक्ट कहाँ कहाँ पे ऐसी स्थिति है